tell me that you love me, even if it's हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल AW टेक्निकल में। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपको न्यू ऐप देने वाला हूं जिसमें एक से एक रिंगटोन है। तो फ्रेंड्स, चलिए हम शुरू करते हैं और चलते हैं अपने प्ले स्टोर में। तो फ्रेंड्स, हमें सर्च बॉक्स में टाइप करना है टॉप पॉपुलर। तो ये देखिए फ्रेंड्स, फर्स्ट नंबर पर टॉप पॉपुलर रिंगटोन 2018 फ्री। तो फ्रेंड्स, आप इसकी रेटिंग देखिए 4.4 की है, 50,000 ने इसे डाउनलोड किया है। तो फ्रेंड्स, चलिए मैं आपको यहाँ से ओपन करके दिखा देता हूँ। तो ये इसका इंटरफेस है फ्रेंड्स, आपको यहाँ से इंटर करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें बहुत सारी रिंगटोन है, एक से एक रिंगटोन है फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ से रिंगटोन बजा के दिखा देता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें एक से एक रिंगटोन है और आप अपने कॉन्ट्रैक्ट पर सेव कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, रिंगटोन नोटिफिकेशन अलार्म शेयर। तो आप रिंगटोन पर क्लिक करना है। देखिए फ्रेंड्स, सक्सेसफुल सेट ए डिफ्लेक्ट रिंगटोन। तो फ्रेंड्स, आप ऐसे ही अपने कॉन्ट्रैक्ट पर सेव कर सकते हैं कोई भी रिंगटोन। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो बाय फ्रेंड्स, हम फिर हाजिर होंगे अगला वीडियो लेकर। टेक केयर।